अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल ठीक-ठाक, खैरियत से होंगे। आज मैंने बनाया है मसाले वाला चिकन। ऐसा चिकन है जिसमें बहुत ही कम मसाले, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स डलेंगे कि आपकी सोच हो और इतना मज़ेदार, इतना टेस्टी और इतना मुलायम मक्खन जैसा ये चिकन होगा कि आपकी सोच होगी। और इंशाल्लाह आप बनाएँगे तो आपको इतनी पसंद आएगी कि आप सोचेंगे कि इतने कम मसालों में इतना मज़ेदार सा चिकन तैयार हो गया। तो चलें चलते हैं। सबसे पहले तो मैंने आधे कप के बराबर ऑयल लिया है। आप घी भी ले सकते हैं। तो मैंने घी डाल लिया है, उसमें 2 मीडियम प्याज शामिल किए हैं। उसको मैंने रफली काट लिया था। इसको मैंने गोल्डन ब्राउन कर लिया है। 4 से 5 मिनट लगेंगे आपको गोल्डन ब्राउन करने में। तो इसको मैंने अच्छे से गोल्डन ब्राउन किया और इस कढ़ाई में से मैं निकाल लूँगी। ये देखिए प्याज मेरे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। इनको मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब हमने सेम ही कढ़ाई में चिकन लिया है। चिकन मेरे पास 1 किलो से थोड़ा सा ज़्यादा है तकरीबन। तो इसको मैंने अच्छे से फ्राई कर लेना है। चिकन फ्राई करेंगे, यकीन माने इसकी स्मेल बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और इतना मज़ेदार सा ये चिकन बनेगा और टेस्टी होगा कि आप देखेंगे। तो चलें, मैंने इसको अच्छे से फ्राई कर लिया है। गोल्डन गोल्डन सा इसका कलर आ गया है और इसका कलर काफ़ी चेंज हो गया है। अब मैंने मीडियम साइज़ के 3 टमाटर लिए हैं, उसको भी रफली काट लिया है। आंच मैंने बिल्कुल ही मीडियम रखी है। तो मीडियम फ्लेम पे मैं ये सारा प्रोसीजर अभी कर रही हूँ। लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है मैंने 2 टेबल स्पून। आप चॉप भी कर सकते हैं और पेस्ट भी ले सकते हैं। तो इसको मैंने 4 से 5 मिनट के लिए भून लिया है। ये देखें टमाटरों ने पानी भी छोड़ दिया है और काफ़ी हद तक सॉफ्ट भी हो गए। इनको अच्छे से कुक करने के बाद 4 से 5 मिनट तो सारे मसाले ऐड कर दूंगी। 1 टीस्पून के बराबर मैंने नमक लिया है, 1 टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1/4 टीस्पून चिली फ्लेक्स कुटी हुई लाल मिर्च और 1 टीस्पून ज़ीरा लिया है और 1 टीस्पून मैंने धनिया पाउडर लिया है। इन्हीं मसालों में आप यकीन माने कि इतना मज़ेदार चिकन बनेगा कि आप सोचेंगे कि ये रेसिपी हमें पहले क्यों नहीं पता थी। तो इन सबको मैंने 2 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर कुक कर लिया है ताकि मसालों का कच्चापन ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पर मैंने इसको इतना कुक कर लिया है कि इसका पानी ख़त्म हो रहा है और ऑयल बिल्कुल ही सेपरेट हो रहा है। तो गोल्डन ब्राउन जो मैंने प्याज किया था उसको मैंने कूट लिया है। आप मिक्सचर में ब्लेंड भी कर सकते हैं। तो वो मैंने इसमें ऐड करके उसको कुक किया है 1 मिनट के लिए। चलिए जी, हमारे यहाँ पे ऑयल बिल्कुल सेपरेट हो गया है। इस स्टेज पर मैंने 1 कप के बराबर फेंट कर दही ली है, वो इसमें ऐड कर दूँगी। और याद रखें कि जब भी दही ऐड करें फ्लेम लो कर दें, दही फट भी सकती है। तो इसलिए यहाँ पर फ्लेम लो करके मैंने इसको मिक्स किया है। तो जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी फ्लेम को हाई करके इसको कुक कर लूँगी। चलें जी, 2 से 3 मिनट मैंने इसको हाई फ्लेम पे कुक करके इसको कवर कर दिया है 10 से 12 मिनट के लिए। 12 मिनट तकरीबन यहाँ पर हो गए हैं। चिकन बिल्कुल ही टेंडर हो चुका है। तो अब यहाँ पर मैंने हाई फ्लेम पर कुक करना है इसको ताकि जो पानी रह गया है वो ख़त्म हो जाए।
यहाँ 4 से 5 मिनट मुझे लगे। हाई फ्लेम पर पानी बिल्कुल खुश्क हो गया, चिकन ने ऑयल छोड़ दिया है। इस स्टेज पर मैंने गरम मसाला 1/4 टीस्पून ऐड कर दिया, साथ ही ढेर सारा धनिया, जूलियन कट अदरक और 1 से 2 हरी मिर्च काट कर ऐड करती हूँ। माशाल्लाह से इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, आप यकीन माने आप बनाएंगे तो आप लाजमी फ़ीडबैक मुझे देंगे और मुझे आपकी फ़ीडबैक का इंतज़ार रहेगा। अब इसको मैंने कवर कर दिया है, लो फ्लेम पर कुक कर लूँगी 4 से 5 मिनट के लिए। देखें माशाल्लाह से बहुत ही मज़ेदार मुलायम मक्खन जैसा हमारा चिकन रेडी है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में आप ये रेसिपी बनाएंगे घर में या कोई मेहमान आए तो सबको इंशाल्लाह ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। आपको वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दुआओं में याद रखें, फीडबैक लाजमी दे दिया करें। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।